ये जो नेगेटिव जुमले होते हैं ना वो तो किसी ने एक बात कही कि ये जो एम वी है जेलसी एम वी है दुश्मनी है माफ़ न करना है अंदर से कुड़ना है ये आपकी आपके सेल्स की डिस्ट्रक्शन का ज़रिए बनता है ये आपकी स्पिरिचुअल लाइफ को अफेक्ट करता है ये आपकी फ़िज़िकल लाइफ को अफेक्ट करता है यह आपकी इमोशनल लाइफ को इफेक्ट करता है या आपकी फैमिली लाइफ को इफेक्ट करता है तो यह नेगेटिविटी है ना यह नेगेटिविटी आपकी ज़िंदगी को रुइन कर देती है तबाह बर्बाद कर देती है उसके मुकाबले में एक वो आदमी है जो पॉजिटिव रहता है एक आदमी को तरक्की करते हुए देखता है तो वो भी खुश होकर उसके पास केक लेके पहुंच जाता है कि भाई बहुत अच्छा आपको अल्लाह ने तरक्की दी है माशाल्लाह हमें तो बड़ी खुशी हुई आपकी तरक्की दे के वो लोगों के लिए दुआ करता है उसे कोई अच्छी चीज़ मिले तो अपने इर्द गिर्द के लोगों के लिए भी दुआ करता है या अल्लाह जो चीज़ आपने मुझे दी है मेरे भाई को भी दे दें मुझसे ज़्यादा दे दें आपने मेरे घर में खुशहाली दी है आप मेरे भाई के लिए भी बजाय इसके कि आदमी दूसरे के पास चीज़ को देख कर कुढ़े और अपना दिल छोटा करे और ये सोचे कि यार ये इसको क्यों मिल गई ये मुझे क्यों नहीं मिली इसमें एक बात और मैं अहम बात कहूँ आप जो नेगेटिव बात दूसरों के बारे में कहते हैं ना ये कुदरत का निज़ाम है इसको लिख लें आप के वो नेगेटिव चीज फिर आपकी तरफ आती है आप जो कर्सिंग जुमले किसी और के बारे में कहते हैं आप कोई खराब शगुन की बातें दूसरे के लिए करते हैं आप बदुआ की बातें दूसरे के लिए करते हैं वो बदुुआ और नेगेटिविटी लौट कर आपकी तरफ आती है। उसे कुछ नहीं होगा लेकिन वो फिर आपको हांट करेगी वो आपको हांट करेगी ये बिल्कुल एक अल्लाह सुबहाना वाली का एक डिवाइन रूल है कि जिसे हमको समझना चाहिए